लब बेटो ने जाए थलो हो ला खासी लेके। हाँ हो खासी लेके जाए थे बेटवा हो शर्मा बाजार गेलो है बेचेला कखनी आवा हा बेच के आई तो जीवो समझी गया बहुत बुढ़ापा में समझी और घूमे के मन करा हो। हाँ हो संधुआ संधुनिया दोनों बोलती ने हो देखी हो बेटवा बेच के लाए चला लावे था। हाँ हो देखी बेच के तो बेटवा चला लावे था कहानी कितना में बेचा लो है। अब तोर काम बनना हो जो अब समझी और का होलो रे ऐसे करे थे रे। ए बाजी एगो बात कहियो हो। कहीं ना रे कोची ना रे खासिया लेके जाए थे ले जो दूगो आयल थू और कहा तुम कितना में बेचमी और हमरा ले उन्होंने पूछला अब एगो खासिया लेके भाग गेलो। दूर रे सारतन खासिया तो ने लुटा के चल अइले काज ये समय दौरा जेने से नहीं उन्हें चल रहे खासिया जो लेके आओ न घर बना हम ढुके ना दो लाख लाठिया रे है छोड़ने वाला है काले तब छोड़ छीन ले थी ना अकेले हम पकड़ा गए दू हाल थी नौकरानी तो का करे कैसे छोड़िए पैसा नहीं उसा समझिया समझिया बुलावे थे खासिया तो ने लुटा के चल ले कैसे दिए रहे के पैसा ना हो कर्जा दिया दूर है मर देते हैं तो हमारा लुटे पर पड़ गया है कर्जा दे ले कहा हो पैसा मांगो पैसा तो कमी पैसे ना कर्जा ले रहती तो छोड़ा के बाजार पे ठेती खसी लेके हो चुस्की ले पड़ गई तू हो पैसा मांगो पैसा तो कमी पैसे ना और कर्जा दे ले कहने से आगलो हो दूर मर दे कहें के तोरा भलाई करे सोचले तू हमारे पड़ गए नहीं कैसे हमारे मुंह से निकाल गया ऐसे बोल दिलिए हम तो समझिया नहीं है जीवा जो खसिया चुरल के न जरा खेते जब पचते न ठीक हो सुकारी भाई तो अने बाप बेटा लड़ते रहे हमारी जान चला लिया आई नहीं हो तू ऐसे तो हमारे खसिया चुरा लेते तुम माथा ऊपर से खराब के लिए नो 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 नो